और अभी तो रुको। उस्ताद मुझे भी वेल्डिंग करना सिखा दो। हाँ हाँ आ जाओ, क्यों नहीं सिखा देगा वेल्डिंग करना तुम्हें। लो जी भाई तस्लीम, यो है होल्डर और यो है शीशा, लो पकड़ो। करो वेल्डिंग। करो। माँ खराब हो जाएगा, मैं माँ अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं इनकी। वेल्डिंग क्यों नहीं हो रहा उस्ताद? करेगा साले वेल्डिंग।